सिस्टम स्लो होना। अगर विंडोज खोलने में ज्यादा समय लग रहा है, प्रोग्राम्स लोड होने में देरी हो रही है, क्रोम में 4-5 टैब खोलते ही हैंग हो जाता है, नए सॉफ्टवेयर गेम्स नहीं चल रहे, आपके कंप्यूटर का हार्डवेयर नए सिस्टम रिक्वायरमेंट्स को पूरा नहीं कर पा रहा है, एडिटिंग या 3D रेंडरिंग में बार बार क्रैश हो रहा है, स्टोरेज फुल होना, बार बार लो डिस्क स्पेस का मैसेज, HDD बहुत धीमा, SSD की जरूरत, हार्डवेयर का पुराना होना, 5-6 साल पुराना पीसी, आउटडेटेड मदरबोर्ड, पुराना CPU। अपनी जरूरत तय करें, गेमिंग, वीडियो एडिटिंग या सिर्फ ऑफिस वर्क रैम अपग्रेड। 4 GB से 8 GB या 16 GB करने पर मल्टीटास्किंग आसान हो जाएगी। स्टोरेज अपग्रेड, HDD से SSD पर शिफ्ट करें। विंडोज बूट और ऐप लोडिंग स्पीड कई गुना बढ़ जाएगी। ग्राफिक्स कार्ड अपग्रेड, गेमिंग और वीडियो एडिटिंग के लिए जरूरी प्रोसेसर, CPU अपग्रेड, पुराने ड्यूअल कोर या i3 से i5/i7 पर अपग्रेड, पावर सप्लाई और कूलिंग, नए हार्डवेयर के लिए पर्याप्त पावर और कूलिंग जरूरी है। अपग्रेड से पहले अपने मदरबोर्ड का कंपैटिबिलिटी चेक करें। जरूरत हो तो किसी प्रोफेशनल से इंस्टॉल करवाएं। हमेशा ब्रांडेड और वारंटी वाले कंपोनेंट्स लें। तो दोस्तों, अब आप जानते हैं कब और कैसे करें अपने कंप्यूटर का अपग्रेड। अगर आपको ये वीडियो मददगार लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल विष्णु दिवाकर को सब्सक्राइब करें ताकि टेक से जुड़े और भी ऐसे गाइड आपको मिलते रहे। कमेंट में लिखकर बताइए आपका पहला अपग्रेड क्या था या आप क्या करने की सोच रहे हैं।